والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم صدق الله العظيم غوث اعظم بغني بے سر و ساما مددی قبلہ دین مددی کعبہ ایمان مددی انتظار کرم تسکم نے عینی را اے خدا جل و خدا بین و خدا دا مددی بگیر دا بے بلا افتاد کشتی ضعیفان و شکستہ رات پشتی بحق کے خواجہ عثمان حارون مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی نہایت ادب اور احترام کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت انیسِ بے کساں چارہ سازِ درد مندہ ہم غریبوں کے غم گسار ہم فقیروں کی ثروت شہریارِ ارم تاجدارِ حرم نو بہارِ شفاعت شبِ اسرا کے دولہا نوشے بزمِ جنت دانائے سبل مولائے کل ختم الرسل خسروِ خوباں سیاحِ لا مکاں وجہِ کن فکاں درد اللہ المکنون سرد اللہ المخزون عالم ما کانا وما یکون آبو کل انبیاء جانو دل اصفیاء مطلع ہر سعادت مقطع ہر سیادت خلاصہ کائنات فخر موجودات حضور احمد مجتبی محمد مصطفیٰ ارواحنا فدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جس طریقے سے پڑھاؤں بلند آواز سے میرے ساتھ مل کر پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دل کرو ٹھنڈا میرا وہ کفے پا چاند سا سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود اور ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں الحمدللہ آج سواد اعظم اہل سنت و جماعت کی عالمگیر تحریک سنی دعوت اسلامی کے 29ویں سالانہ سنی اجتماع میں ہم سب حاضر ہیں اور حالات کے تقاضے کے تحت ہم گزشتہ سالوں میں ایک میدان میں جمع ہوتے تھے اور اب ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کر جو جہاں ہے وہ وہاں سے اس محفل کے اندر شریک ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سب کی شرکت کو شرف قبولیت عطا فرمائے۔ حضور قائد محترم کے حکم کے مطابق آج مجھے آپ کی خدمت میں بے قراری اور اس کے علاج سے متعلق کچھ معروضات پیش کرنے کا شرف حاصل کرنا ہے۔ اسی مناسبت سے قرآن مقدس کی آیہ کریمہ کے حصے کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا۔ میرا اللہ مجھے حق کہنے اور آپ سب کو حق سن کر اس پر عمل کرنے اور اسے عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس وقت بیماریاں عروج اور شباب پر ہے اور نت نئی بیماریاں جن کے نام بھی کبھی لوگوں نے سنے نہیں تھے، ان بیماریوں کے حوالے سے لوگ پوری دنیا کے اندر مبتلا ہیں، لیکن کوئی بیماری انسان کو اتنا دکھ نہیں دیتی، کسی بیماری سے انسان اتنا پریشان نہیں ہوتا جتنا کہ انسان بے قراری کی بیماری سے پریشان ہوتا ہے۔
आज इंसान सुकून का मुतलाशी है, आज इंसान करार का मुतलाशी है, आज इंसान सुकून ढूंढ रहा है। सुकून ढूंढने वाले कोई पार्कों में जाकर के सुकून तलाश करता है, लेकिन वहां जाने के बाद भी इंसान को करार और सुकून नहीं। इसलिए कि अगर सुकून सिर्फ पार्कों में मिल सकता था तो फिर बुलबुलें बेकरार क्यों नजर आती है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कोई जंगलों में सुकून तलाश करता है, अगर जंगलों में सुकून मिल सकता था तो वहशी जानवर बेकरार और बेसुकून क्यों नजर आते हैं। गर्ज के इंसान सुकून के लिए कभी हवाओं में प्रवास करता है, कभी जंगलों की सैर करता है, कभी गुलिस्तानों के बहारों को देखकर अपने वजूद को और अपने दिल को सुकून की दौलत से माला माल करना चाहता है। कभी इंसान ये तसव्वुर करता है कि अगर हमारे पास दौलत आ जाए तो हमें सुकून नसीब हो जाए और हमारी बेकरारी का इलाज हो जाए। अगर सिर्फ दौलत की बुनियाद पर इंसान को सुकून मिल सकता था तो वो इंसान जो करोड़ों पति है, अल्लाह अकबर, वो बेकरार क्यों है। नर्म नर्म गद्दों पर अल्लाह अकबर एक गरीब इंसान और एक मुफलिस इंसान जिस मकान का तसव्वुर नहीं कर सकता, उससे बहुत खूबसूरत कमरों में भी लोग करवटें बदलते हैं, लेकिन उनको चैन और सुकून की नींद नहीं आती। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कभी इंसान ये तसव्वुर करता है लिबास अच्छा हो तो सुकून आए, मकान अच्छा हो तो सुकून आए। कभी इंसान ये तसव्वुर करता है कि अगर घर के अंदर औलाद बहुत ज्यादा तादाद में हो, बेटे ही बेटे हों, तो भी इंसान को सुकून मिल सकता है। लेकिन याद रखें, बेटों का बाप भी परेशान है, बेटियों का बाप भी परेशान है, दौलतमंद भी परेशान है, गरीब भी परेशान है, मालदार भी परेशान है, मजदूर भी परेशान है, गर्ज के तख्त पर बैठने वाले लोग भी बेकरारी का शिकार है और तख्ते पर बैठने वाले लोग भी बेकरारी का शिकार है। हालत ये हो गई है कि खाने वाले इंसान, अनाज खाने वाले इंसान वो भी परेशान है और अनाज को पैदा करने वाले किसान वो भी परेशान है। गर्ज के किसी को सुकून नहीं, किसी को इत्मीनान नहीं, किसी को करार नहीं। इंसान सुकून के लिए दर दर की ठोकरें खा रहा है, सुकून मिलना कहां है। पहले हमें यह मालूम करना पड़ेगा कि बेचैनी होती क्यों है, बेकरारी होती क्यों है। तो सूफियाए किराम फरमाते हैं, इंसान का वजूद दो चीजों का मुरक्कब है। इंसान का वजूद दो चीजों से मिलकर के बनता है। एक जिंदा इंसान का वजूद, अल्लाह अकबर, एक को जिस्म कहते हैं और जिस्म के कालिब के अंदर असल जिसकी कार फरमाई है, असल जिसके वजूद से इंसान जिंदा है, उसको रूह कहते हैं। इंसान का जिस्म चार चीजों से बना है, हवा, पानी, आग और मिट्टी, यानी जमीनी चीजों से, जो है वो दुनियावी चीजों से, मादियत के साथ गोया के इंसान का वजूद बना है। तो इंसान का जिस्म जो है चार अनासिर, अनासिरी अरबा का मजमुआ है, लेकिन उसके अंदर जो इंसान को चलाने वाली चीज है, जो इंसान को दिखाने वाली चीज है, जो इंसान को उठाने बिठाने वाली चीज है, जो इंसान को सोचने और समझने, शऊर और फिक्र और आगाही की मंजिलें तय कराने वाली चीज है, उसको रूह कहते हैं। और रूह जो है वो गोया कि अल्लाह तबारक व तआला के नूर से बनी हुई है और अल्लाह की तरफ से आई है, तो रूह नूरानी है। इंसान का जिस्म खाकी है, तो इंसान का वजूद दो चीजों का मुरक्कब है। अब इंसान बेचैन क्यों होता है, रूह बेचैन होती है तो इंसान बेचैन होता है, रूह बेकरार होती है तो इंसान बेकरार होता है। अब रूह क्यों बेकरार होती है, रूह के बेकरार होने की वजह क्या है। इंसान जमीन पर है, इंसान अनासिरी अरबा का जो है मुरक्कब है, लेकिन रूह अल्लाह की तरफ से है। मेरे अल्लाह ने फरमाया, वा नफ़क्तु फी मिन रूही, कि मैंने अपनी रूह तुम्हारे अंदर अता फरमाई है, अपनी तरफ की रूह तुम्हारे अंदर डाली है, जिसको अमरे रब्बी भी कुरान ने कहा है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों। तो रूह की बेचैनी इंसान को बेचैन करती है और रूह का सुकून इंसान को सुकून अता करता है। तो चूंकि रूह जो है आलम बाला से आई है, आलम मलकूत से आई है, अल्लाह के कुर्ब खास से आई है, तो चूंकि रूह गुनाह को पसंद नहीं करती, रूह की फितरत में गुनाह नहीं, रूह की फितरत में जो है अय्याशी नहीं, रूह की फितरत में आवारगी नहीं, रूह की फितरत में खुदा से बगावत नहीं, रूह की फितरत में हराम खाना नहीं, रूह की फितरत से
سے گالی گلوچ نہیں, روح کی فطرت سے فطرت کے اندر جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دوری نہیں, تو اللہ اکبر جب انسان گناہ کرتا ہے تو روح بے چین ہونے لگتی ہے. جیسے ایک انسان اگر وہ مالی ہو اور اس کو ہمیشہ خوشبو میں رہنے کی عادت ہو, یا وہ عطار ہو عطر کی دکان کا مالک ہو اور وہ عطر بیچنے والا عطر فروش ہو, تو اس کو سکون جو ہے خوشبو میں ملتا ہے. اگر تھوڑی دیر کے لیے اس کو بدبو مسلط کر دی جائے تو وہ بھاگنے لگے گا, وہ بے چین ہو جائے گا, وہ بے قرار ہو جائے گا. اب پتا چلا انسان کی اصل بے چینی کی وجہ اللہ سے بغاوت ہے, رب تبارک و تعالیٰ سے دوری ہے, غفلت کی زندگی ہے, گناہ کی زندگی ہے. سکون تلاش کرنے والے انسانوں کو اللہ اکبر نیند کی دوائیاں لینے کی بجائے, نیند کی گولیاں لینے کی بجائے, سکون کے متلاشیوں کو اپنی روح کی غذا کا خیال کرنا چاہیے. اگر کوئی ہوشیار انسان یہ چاہے کہ وہ مچھلی کو دریا سے نکال کر مخمل کے بستر پہ ڈال دے, تو آپ مجھے بتائیں کیا کوئی یہ تصور کر سکتا ہے کہ دریا سے نکلنے کے بعد مچھلی کو سکون ملے گا اور نرم گدوں پر وہ تڑپے گی نہیں بلکہ اطمینان کی سانس لے گی؟ اس لیے کہ قدرت نے مچھلی کو یہ فطرت دی ہے کہ مچھلی کو قرار نرم گدوں پر نہیں آتا, مچھلی کو قرار چادروں میں نہیں آتا, مچھلی کو قرار تو پانی میں آتا ہے. اس کا مامن پانی ہے, اس کی مودتوں کا مرکز پانی ہے, اس کی محبتوں کا مرکز پانی ہے. مچھلی کو قرار پانی میں ہے, وحشیوں کو قرار جنگل میں ہے, اسی طریقے سے پرندوں کو قرار ہواؤں میں ہے. اللہ اکبر, جیسے مچھلی پانی کے بغیر کبھی پرسکون نہیں رہ سکتی, ویسے انسان کی روح خدا کی وفا کے بغیر, نیکیوں کے بغیر کبھی پرسکون نہیں رہ سکتی. اللہ اکبر, آپ پوری تاریخ انسانی کو اٹھا کر دیکھ لیں, گاروں کے اندر بیٹھنے والے اللہ کے اولیاء, اللہ کے برگزیدہ بندے جن کی ہڈیاں اور چمڑا ایک ہو جایا کرتا تھا اور گوشت نظر نہیں آتا تھا, مگر وہ اتنے پرسکون ہوتے تھے کہ اللہ اکبر صاحب تخت و تاج کو جو سکون نہیں ملتا تھا وہ گاروں میں بیٹھنے والے تنہا اللہ کے ولی پر سکون نظر آتے تھے. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہی تھی کہ انہوں نے کبھی اللہ سے بغاوت نہیں کی, انہوں نے کبھی نافرمانی نہیں کی, انہوں نے ہر وقت اپنا رشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جوڑے رکھا, اس لیے اللہ نے ان کو سکون کی دولت عطا فرمائی. بلکہ اللہ کے وفاداروں کے لیے تو قرآن یہ کہتا ہے کہ جو فضا اکبر ہوگی, جسے قرآن نے فضا اکبر کہا ہے, ایسی آواز جس سے حمل والی اونٹنی اپنے حمل کو ضائع کر دے گی, جس سے انسان کے کلیجے پھٹنے لگیں گے اور جو انسانوں کو غمگین کر دے گی قیامت میں. اللہ کے فرما بردار بندوں کو وہ آواز غمگین نہ کر سکے گی. تو جب اللہ کی فرما برداری کی بنیاد پر قیامت کی وہ بھیانک آواز اس وقت لوگوں کو غمگین نہیں کر سکتی جنہوں نے اللہ کی فرما برداری کی ہوگی, تو دنیا کی بلائیں, دنیا کی مصیبتیں, دنیا کی افتاد انسان کو بے چین اور بے قرار کیسے کر سکتی ہے؟ تو سب سے پہلے بے چینی کی وجہ یہ ہے کہ انسان اللہ کا نافرمان ہوا اور گنہگار ہوا. آج کون سا وہ گناہ اور جرم ہے جو مسلم امہ کی زندگی کے اندر موجود نہیں؟ ہر گناہ کر کے بھی انسان سکون کا متلاشی ہے. لیکن چونکہ وقت کے اندر گفتگو کو ختم بھی کرنا ہے, تو میں جلدی جلدی سے کچھ بڑی بڑی اور موٹی موٹی وجوہات جو انسان کی بے چینی اور بے قراری کی ہے اس پہ گفتگو کر کے گزر جانا چاہتا ہوں. پہلی وجہ بے اطمینانی اور بے چینی کی, بے قراری کی گناہ ہے. اگر انسان گناہ سے توبہ کر لے, اللہ اس کے دل کو سکون اور قرار کی دولت عطا فرمائے. یا گناہ وہ کم کرے, گناہ کم سے کم کرنے کی کوشش کرے. ویسے بھی آج کل لوگ عبادت پر زیادہ توجہ دیتے ہیں, کثرت سے ذکر ہو رہا ہے, اذکار ہو رہے ہیں, عبادتیں ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, اس کا انکار نہیں ہے. لیکن اللہ کے نزدیک کثرت عبادت سے بڑھ کر اگر کوئی عمل ہے,
नेकियों की कसरत और इबादत की कसरत से बढ़कर अगर कोई अमल है तो वो गुनाहों से बचना है। इसलिए कि इंसान गुनाह से अगर बचे तो अल्लाह तबारक व तआला, गुनाह से बचना खुद इतनी बड़ी नेकी है कि नेकियां उसका मुकाबला नहीं कर सकती। मिसाल के तौर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर किसी मर्द की नजर किसी औरत के हुस्न पर पड़े और वो इस तसव्वुर के साथ नजर फेर ले कि अल्लाह देख रहा है, उसी वक्त अल्लाह उसके सारे गुनाहों की मगफिरत कर देता है। एक गुनाह से बचना कभी कभी सारे गुनाहों से मगफिरत का सबब बन जाता है। इसलिए गुनाह से बचना अल्लाह के नजदीक बहुत बड़ी नेकी है। इसीलिए अल्लाह ने जब अपनी दोस्ती का जिक्र किया, विलायत का जिक्र किया, तो ये नहीं फरमाया कि हम नेकों को वली बनाते हैं। कहीं पर पूरा कुरान उठाकर देख लें, कहीं पर ये नहीं कि नेकों को वली बनाते, नहीं, जहां जहां भी वल विलायत का तस्किरा है वहां तकवा का जिक्र है। जैसा कि कुरान कहता है अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, उनकी पहचान क्या है, अल्लदीन आमनु व कानू यत्तकून, वो ईमान वाले और तकवा वाले हैं। फिर एक मकाम पर फरमाया इन औलियाहु इल्लल मुत्तकून, अल्लाह के औलिया तो मुत्तकी लोग ही हुआ करते हैं। तो आखिर नेक को वली क्यों नहीं, मुत्तकी को वली क्यों? अबरार और मुत्तकी में फर्क क्या है, नेक और मुत्तकी में फर्क क्या है? जो नेकी करे वो गुनाह भी कर सकता है, लेकिन मुत्तकी उसको कहते हैं जो अपने आप को गुनाहों से बचा लिया करता है। इसीलिए अल्लाह ने जब विलायत का जिक्र किया तो अबरार का जिक्र नहीं किया बल्कि तकवा का तस्किरा फरमाया। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, इसलिए अगर बेचैनी और बेकरारी से बचना है, देखिए मैं ये तो नहीं कहता, ना मेरा मसलक ये कहने की इजाजत देता है, क्योंकि हमारा मसलक तो सरापा अदब है। मैं ये नहीं कहता कि हाँ हजरत आदम अलैहिस्सलाम से खता हुई, ये नहीं कहता, बल्कि मैं ये कहता हूं कि वो खता इज्तिहादी थी या लग्जिश पैगंबराना थी। मगर हजरत आदम थे कहां, जन्नत में, जन्नत में थे, और लग्जिश पैगंबराना की बुनियाद पर जन्नत से बाहर किए गए। तो हजरत आदम को वहशत महसूस होने लगी, नबी को वहशत, अल्लाह के पैगंबर को, नबी को वहशत। आप अंदाजा करें जब अबुल बशर जो मासूम है अगर एक लग्जिश पैगंबराना करे तो उनका दिल बेचैन हो जाए और बेकरार हो जाए। नबी का दिल बेचैन हो गया और बेकरार हो गया, वजह एक लग्जिश पैगंबराना। जब लग्जिश पैगंबराना की बुनियाद पर दिल बेचैन हो सकता है तो जो कौम जिना के अड्डों को आबाद करे उनके दिलों को सुकून कैसे मिल सकता है? जो कौम हराम लुकमा खाए उनके दिलों को सुकून कैसे मिल सकता है? जो कौम अपनी बीवियों पे जुल्म करे उनके दिलों को सुकून कैसे मिल सकता है? जो कौम कानों में एयरफोन लगा करके गाने सुने, कुफरिया और शिरकिया कलेमात सुने, उनको सुकून की दौलत कैसे मिल सकती है? गुनाह से बचो, सुकून के मुतलाशियो, गुनाह से बचो, अल्लाह दिल को सुकून अता फरमाएगा, पहली चीज। दूसरी चीज, सुकून कैसे मिले तो कुरान कहता है अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, आगा हो जाओ अल्लाह के जिक्र से दिलों को सुकून मिलता है। अल्लाह का जिक्र दिलों को सुकून अता करता है। और जिक्र की तीन सूरतें हैं, हम एक ही सूरत पर भी उलझ गए और वो भी नहीं कर पाते सही तौर पे, लेकिन जिक्र की तीन किस्में और तीन सूरतें हैं। जिक्र बिल लिसान, जबान से कहना सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, जैसा कि हम कहते भी हैं और लोग करते भी हैं। हालांकि सूफिया फरमाते हैं कि बाज जाकिरीन ऐसे हैं, यहां मैं तवज्जो चाहता हूं सबकी, तमाम अहले ईमान की, हाजरीन महफिल की भी और जो गायब है उनकी भी। सूफिया फरमाते बाज अल्लाह के जिक्र करने वाले जाकिरीन ऐसे हैं कि जिक्र उन पर खुद लानत करता है और उनको गाफिलों में लिखा जाता है। क्यों? इसलिए कि वो जबान से अल्लाह अल्लाह तो कह रहे होते हैं मगर दिल में खुदा की याद ही नहीं होती कि वो याद किसको कर रहे हैं। इसलिए अल्लाह के जिक्र का मतलब है याद, अल्लाह की याद। तो जब जबान अल्लाह कहे तो दिल में भी अल्लाह होना चाहिए, और जब दिल में अल्लाह की याद,
اللہ کو یاد کرے، جیسے کہ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں بعض قرآن پڑھنے والوں پر قرآن لعنت کرتا ہے، کیونکہ وہ قرآن کی آیتیں تو پڑھتے ہیں لیکن وہ سمجھتے نہیں کہ وہ پڑھ کیا رہے ہیں۔ قرآن مقدس کا حق تو جس طرح قرآن کا یہ حق ہے اسی طرح ذکر کا حق یہ ہے، اور واللہ جو اللہ رب العزت کا نام لے اور دل میں بھی خدا کو یاد کرے پھر اس کی آنکھیں آنسوؤں سے تر ہو جاتی ہیں، اور میرے آقا فرماتے ہیں جو تنہائی میں خدا کو یاد کر کے روتا ہے اللہ قیامت کے دن اس کو عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ لیکن ہم تو غفلت کے ساتھ اللہ اللہ کہے جائے، کبھی کبھی طوطے کی طرح، کبھی کسی اور انداز میں، یاد رکھیے تو ذکر کی تین قسمیں ہیں، ذکر باللسان، ذکر بالقلب زبان سے ذکر کرنا، پھر دل میں بھی اللہ کو یاد کرنا، اور تیسری قسم ہے ذکر بالجوارح، اعضا سے اللہ کا ذکر۔ یہاں ہم ناکام ہو گئے، یہاں ہم ناکام ہو گئے، زبان پہ ذکر بھی ہے، ہاتھ میں تسبیح بھی ہے، بغل میں مصلی بھی ہے، مسجد میں پانچ وقت کی حاضری بھی ہے، لیکن جب یہ تین چیزیں ہوتی ہیں جب بندہ ذاکر ہوتا ہے، زبان سے ذکر آپ نے سنا جو بھی آپ ذکر کریں، قلب سے ذکر اللہ کی یاد دل میں ہونی چاہیے، اور ذکر بالجوارح یعنی کہ ذکر کرنے والا اپنے اعضا سے، ہاتھ سے، پیر سے، آنکھ سے اللہ کی نافرمانی نہ کرے یہ سوچ کر کہ اللہ نے یہ اعضا مجھے اس کی فرما برداری کے لیے دیا ہے، نافرمانی کے لیے نہیں دیا، وہ اعضا کو بھی گناہوں سے روک لے تو گویا کہ اس کے اعضا بھی اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اور جب بندہ ایسے ذکر کرتا ہے تو زمین پہ وہ خدا کا ذکر کرتا ہے، عرش کی بلندیوں پر اپنی شان کے مطابق اللہ اس کا ذکر کرتا ہے۔ اسی لیے تو حضرت ابو ملیح رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت شیخ ابو ملیح فرماتے ہیں جب وہ اللہ کا ذکر کرتے تھے تو مسکرا پڑتے تھے، لوگ کہتے تھے کیوں مسکرا رہے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میرا اللہ مجھے یاد کر رہا ہے، میرا اللہ مجھے یاد کر رہا ہے۔ لوگ کہتے او ہو آپ کہہ رہے کہ میرا اللہ آپ کو اللہ کیوں یاد کرے گا، کہا تم نے قرآن نہیں پڑھا، فذکرونی اذکرکم، جو میرا ذکر کرتا ہے پھر میں اس کے چرچے کو بلند کرتا ہوں، اس کے ذکروں کو بلند کرتا ہوں، اس کے چرچے کرتا ہوں۔ اور پھر حدیث پاک میں ہے کہ جب تم انسانوں کی محفل میں مجھے یاد کرتے ہو تو میں فرشتوں کی محفل میں تمہیں یاد کرتا ہوں، تم زمین کی پستیوں میں مجھے یاد کرتے ہو میں عرش کی بلندیوں پہ تمہیں یاد کرتا ہوں، اور اگر تم اکیلے میں مجھے یاد کرتے ہو تو پھر میں بھی اپنی شان یکتائی اور تنہائی کے ساتھ پھر تمہیں یاد کرتا ہوں جیسا کہ اس کی شان ہے۔ تو بندہ کتنا عظیم ہو جاتا ہے جب وہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، لیکن قرآن کی آیت کہہ رہی ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے۔ تو ذکر کی تفسیر تو یہ ہو گئی، اللہ کا نام لینا، سبحان اللہ کہنا، الحمدللہ کہنا، اللہ اکبر کہنا، اور بھی جو عبادتیں ہیں، ریاضتیں، سب اللہ کا ذکر ہے۔ لیکن اہل عشق نے، اہل عرفان نے اس کی ایک تفسیر اور کی ہے، قرآن کہتے ہیں الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ ذکر اللہ سے، اللہ کے ذکر سے، ذکر اللہ سے دلوں کو چین ملتا ہے۔ تو یہ ذکر اللہ کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس سے پوچھا گیا ذکر اللہ کیا ہے، ذکر اللہ کا مطلب کیا ہے؟ تو ابن عباس کہتے ہیں ہوا محمد الرسول اللہ، کہ ذکر اللہ محمد کے ناموں میں سے ایک نام، اس لیے حضور کا دامن پکڑنے سے بھی دلوں کو سکون ملتا ہے، حضور کی یاد کرنے سے بھی دی۔ اسی لیے تو کہنے والے نے کہا ہے جب کہیں سے بھی نہیں ملتی ہے سکون کی دولت، تیرے دیوانے تیری محفل کو سجا لیتے ہیں۔ تو دلوں کو چین حضور کا دامن پکڑنے سے بھی ملتا ہے حضور علیہ السلام، اور چونکہ لوگ بے چین ہوتے ہیں اس کی وجوہات کچھ ہیں، مثال کے طور پر بے چینی کی ایک وجہ تو یہ ہے بیماریاں ہیں، آدمی بیمار ہوتا ہے تو بے چین ہو جاتا ہے، بیماری سے نجات کا خوبصورت ذریعہ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مجھے تحفہ دیا اور وہ عرش کے خزانوں میں سے خزانہ ہے، اگر طبیب جس کو لا علاج بیماری قرار دیں، طبیب حالانکہ کوئی بیماری لا علاج نہیں تھی لیکن طبیب جس کو لا علاج بیماری قرار دیں، اگر وہ بندہ روزانہ 60 مرتبہ یا 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس بیماری سے بھی اس کو شفا عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اس بیماری، تو بیماری سے اگر نجات پانا ہے
तो ये लाहौल शरीफ को और बल्कि गमों का इलाज है। हदीस पाक में आता है कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, 99 बलाओं का इलाज है जिसमें से सबसे छोटी बला रंज और गम है। तो जो शख्स लाहौल शरीफ को लाजिम पकड़े अल्लाह उसे रंज और गम से भी बचाता है, बीमारियों से भी बचाता है। दूसरी चीज, कभी कभी लोग उनका दिल किसी नाजायज तरफ लग जाता है, किसी के हुस्न से आंखें चार हो गई, किसी से इश्क हो गया, हालांकि वो इश्क तो है ही नहीं, वो तो नफसानियत है जिसे लोग इश्क कहते हैं। अफेयर हो गया, नाजायज ताल्लुकात हो गए, अब बिस्तर पे पड़ा है तो बेचैन है, कारोबार में लगाए तो बेचैन है, इधर लगाए तो बेचैन है, उधर लगाए तो बेचैन ही बेचैन है। फिर कभी कभी खुदकुशी हो जाती है, कभी कभी ट्रेन की पटरियों के नीचे लोग आ जाते हैं, कभी लोग जहर खा लेते हैं, कभी लोग फांसी ले लेते हैं। पहली बात तो ये है कि लोग किसी से दिल क्यों लगाते हैं, लोग किसी से दिल क्यों लगाते। और याद रखना, ये दुनिया इतनी बेवफा है कि यहां वफा का तो तसव्वुर ही नहीं है। यह चंद वजूद ऐसे हैं जहां पर जिन्हें अल्लाह ताला ने वफा के लिए खास कर लिया है, बाकी दुनिया वफा का नाम नहीं, बेवफाओं की मंडी है जिसे दुनिया कहते हैं और लोग उन्हीं से दिल लगाते हैं। हैरत की बात यह है, लोग बेवफाओं से दिल लगाते हैं जो तुम्हें बेचैन और बेकरार कर देते हैं। आओ, अगर सुकून के मुतलाशी हो उससे दिल लगाएं। दुनिया का वो नाजायज महबूब याद आए तो सुकून में भंग डाल दे, सुकून को किरकिरा कर दे, सुकून को बेचैनी में तब्दील कर दे। लेकिन आओ, हम दावत दे रहे उस महबूब के इश्क और मोहब्बत की तरफ कि अगर वो गमों में याद आ जाए तो इंसान के गम खुशियों में तब्दील हो जाए। उनके निसार कोई कैसे ही रंज में हो, जब याद आ गए हैं सब गम भुला दिए। तड़पाने वालों को क्या महबूब बना रखा है, आ उसको महबूब बनाए जिसकी वजह से तड़पते हुए दिलों को करार नसीब हो जाए। और अगर उनकी याद में तड़पे तो वो तड़पना भी इबादत हो जाए, और बंदे को उस तड़प में वो मजा आए कि उस्ताद जमन की तरह यूं तमन्ना करने लगे कि दमे इज़्तिराब मुझको जो ख्याल यार आए, मेरे दिल में चैन आए तो उसे करार आए, और मेरे दिल को दर्द उल्फत वो सुकून दे इलाही, मेरी बेकरारियों को ना कभी करार आए। उनके इश्क में बेकरार होने का मजा पूछना है तो वैसे करनी से पूछो, उनके इश्क में बेकरार होने का मजा पूछना है तो बिलाल हबशी से पूछो, उनके इश्क में बेकरार होने का मजा पूछना है तो जनाब खबाब और खुबैब से पूछो। वल्लाह, इधर इंसान बेकरार होता है और उधर मुस्तफा करीम का दीदार नसीब होता है। वो कैसी बेकरारी की लाज रखते। मुझे यहाँ एक बात याद आ रही, काश हिंदुस्तान में लाखों की तादाद में मुस्लिम नौजवान हैं, किसी अपने जैसे गद्दार यार से दिल लगाने की बजाय उस प्यारे करीम से दिल लगाते जिसने आलम अरवा से लेकर दुखूल जन्नत तक हमारे बाल बाल पे एहसान किया है। और उनका इश्क देखो, दुनिया का ये महबूब जिसे हम महबूब कहते हैं मुसीबत में छोड़ के भाग जाता है, और महबूबे खुदा मुसीबत में काम आते हैं, खुशियों में भी मुसीबत में भी। कोरोना ने नहीं बता दिया, कोरोना ने मेरे एक साथी, मेरे तहरीक सुन्नी दावत इस्लामी के हमारे एक मुबल्लिग ने मुझे बताया कि कोरोना के मरीज को गुस्ल देने के लिए मुबल्लिग साहब पहुंचे। अल्लाह हमारे मुबल्लिगीन को भी चाहे वो बेहतर जजा दे कि ये वहां उन्होंने काम किया कि जहां और लोग रुक रुके, और जिन जिन लोगों ने भी और किया अल्लाह उन्हें इसकी बरकतें नसीब फरमाए। तो जब उनको गुस्ल देने लगे तो उनका सगा बेटा उनसे कहा, जरा आप पानी डाल दे, मैं नहला रहा हूं, किट वगैरह पहन रखी थी हाथों में, जय वो सारी चीजें सारे इंतजाम थे, लेकिन फिर भी कहा बेटे से कि आप पानी डाल दे। तो बेटा कहता, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं ना मौलाना, आप ही सब कर लें। बाप के वजूद पे जो पानी न डाल सका मरने के बाद, जब बेटे का ये हाल है तो गैरों का क्या हाल होगा। लेकिन आओ उस महबूब से दिल लगाएं, काश लोग सबके हो गए उनके हो जाते।
लोगों ने सबके लिए रोया, लोग उनके लिए रो कर देखते। लोगों ने सबसे वफा किया, लोग उनसे वफा करके देखते। जो जाने वफा है, शाने वफा है, काने वफा है, बल्कि वफा ने जिसके दरवाजे से वफा का दर्श लिया है, वो मुस्तफा जाने रहमत की जात है। एक नाम है, देखो, आजादी के मुजाहिदों में बहुत बड़ा नाम है, सैयद किफायत अली काफी रहमतुल्लाह अलैह। आज हमारे लिए यह भी अलमिया है कि जिन लोगों ने असल आजादी के लिए कुर्बानियां दी और फांसी के फंदों पे लटके, आज उनके नाम ही कहीं नहीं। और जो चमचागिरी करने में लगे थे, लोगों ने उनको बहुत बुलंद कर दिया। हज़रत सैयद किफायत अली काफी मुरादाबाद की जेल में उनको फांसी दी जा रही है। तवज्जो करना, और जो लोग अहले इल्म है और यहां से लेके वहां तक जो नजर नहीं आ रहे हैं, उनसे भी मेरा सवाल है, अगर आदमी किताब पढ़ रहा हो और बच्चे का गिर जाए और उसका सर फट जाए, किताब के मजामीन नजरों से ओझल हो जाते हैं, दिमाग से ओझल हो जाते हैं, पढ़ते पढ़ते दिमाग से मजामीन ओझल हो जाते हैं। और अगर कोई शायर हो जिसको अल्लाह ने कुछ लिखने की तौफीक दी हो, शायर के लिए खुशगवार माहौल चाहिए, पुरसुकून माहौल चाहिए, गुलो बुलबुल का माहौल चाहिए, बहारों का माहौल चाहिए, तन्हाई चाहिए, यकसुई चाहिए लिखने के लिए, तब वो कुछ लिखता है, तब दिमाग में कुछ आता है। आप जानते हैं, अगर बेटे का सर फट गया, उसको चोट आ गई हो, वो कलम और कागज उठा के रख देगा, यार अभी आमद नहीं हो सकती। लेकिन सुनो इश्के मुस्तफा, उनसे दिल लगाने वालों को अल्लाह कैसा करार अता करता है। मौत की खबर सुनकर बड़े बड़े पहलवानों के औसान खता हो जाते हैं, लेकिन इश्के मुस्तफा कितना सुकून अता करता है, कितना करार अता करता है। हजरत काफी मुरादाबादी को जब कहा गया तुम्हें फांसी दी जाएगी, फतवा वापस लो वरना फांसी दी जाएगी, कहा जान तो जानी है, फतवे की आबरू जाने नहीं दूंगा, लेकिन फांसी देना है तो दे दो। तो कहा कि आखिरी ख्वाहिश बताओ, आखिरी ख्वाहिश क्या है? तो हजरत काफी मुरादाबादी ने कहा था, नबी का नात खां हूं, इसलिए आखिरी जाते जाते भी नबी की नात लिखना चाहता, जाते जाते भी। देखो, फांसी का फंदा देखकर कोई क्या शायरी करेगा? लिखा हुआ कलाम भूल जाएगा, लेकिन यहाँ कलाम, नया कलाम लिखने की तमन्ना की जा रही है, और कलाम भी ऐसा लिखा कि इश्क और अदब दोनों गले मिलते नजर आते हैं। इश्क भी बुलंदियों पर है और अदब का हाल यह है कि आज तक बड़े से बड़ा अदीब भी उसमें गलती नहीं निकाल सका। क्या खूबसूरत कलाम लिखा है। असल की तरफ लाना चाहता हूँ, वो सुकून कैसा था, मौत की आईने में भी मौत की सजा का जिक्र सुनने के बाद भी सुकून कैसा था कि कलाम लिख रहे थे और कलाम में हुस्न क्या था। कोई गुल बाकी रहेगा ना, कोई गुल बाकी रहेगा ना, चमन रह जाएगा, बस रसूलुल्लाह का दीन हसन रह जाएगा। यकीन कितना पुख्ता, इश्क कैसा बोल रहा है। कोई गुल बाकी रहेगा ना, चमन रह जाएगा, बस रसूलुल्लाह का दीन हसन रह जाएगा। एक लसो कम खाब की पोशाक पे नाजान हो, इस तने बेजान पर खाकी कफन रह जाएगा। हम सफीरों बाग में हैं, कोई दम का चहचहा, बुलबुले उड़ जाएगी, सूना चमन रह जाएगा। जो पड़ेगा साहिबे लौला के ऊपर दुरूद, आग से महफूज उसका तन बदन रह जाएगा। शाए नामे शाहाने जमा मिट जाएंगे इस दहर से, नामे शाहाने जहां मिट जाएंगे इस दहर से। हश्र तक नामो निशाने पंचतन रह जाएगा, हश्र तक नामो निशाने पंचतन रह जाएगा। कहते जो, और कहते कि सब फना हो जाएंगे, सब फना हो जाएंगे काफी वो, लेकिन हश्र तक सब फना हो जाएंगे काफी वो, लेकिन हश्र तक नाते हजरत का जबानों पर सुखन रह जाएगा। ये नात लिखी है तो अंग्रेज अफसर ने कहा, ये बड़ा आशिक रसूल अपने आप को समझता है, इसके वजूद पर इस्तरी फेर दो, फांसी से पहले इस्तरी फेर दो। मैं अपनी कौम के उन जवानों को दावत फिक्र देना चाहता हूँ, हीरो हीरोइन की जुदाई के मनाजिर को देखकर रोने वालों, इश्क मोहब्बत की दास्तानों में उलझकर, नफसानियत के दलदल में फंसकर, बेचैन और बेकरार रहने वालों, जरा इस महबूब पर भी तो कोई तवज्जो करे कि खालिक कायनात खुद जिसको अपना महबूब बनाता है, जिससे मोहब्बत करता है, जिससे प्यार करता है, जिसके लिए किबला बदल देता है। अल्लाह अकबर, मेरे करीम आका की मोहब्बत किस कदर इंसान को, किस कदर इंसान को सुकून की दौलत, करार की दौलत अता करती है। अंग्रेज अफसर ने कहा,
फांसी से पहले इस्तरी फेरो। वो दौर था कोयले की इस्तरी का, कोयले भरे गए, अंगारे लगाए गए और इस्तरी फेरी। जैसे काफी मुरादाबादी के जिस्म पर इस्तरी चलाई गई, कैसे चटके होंगे, कैसे जलन होगी। इधर जिस्म पर इस्तरी फिर रही थी, उधर बेहिजाब और बेनकाब आलम बेदारी में मुस्तफा जाने रहमत का जलवा नजर आ रहा था, सरकार का दीदार हो रहा था। काफी रो पड़े कि या रसूल अल्लाह बहुत देर हो गई, अगर मुझे पहले पता चलता कि जिस्म पे इस्तरी फिरवाने की वजह से आप नजर आते हैं तो मैं बहुत पहले ये काम कर चुका होता, ताकि दीदार यार से अपने आप को मुशर्रफ कर लेता। ये है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान कि मुसीबतों में वो इस तरीके से काम आते हैं, इस तरीके से वो मदद फरमाते हैं और अपना जलवा जहां आ रहा बेनकाब करते हैं। उनका जलवा तो है ही ऐसा कि अल्लाह अकबर, हुस्ने यूसुफ को देखकर अगर उंगलियां कट जाए तो दर्द नहीं होता, तो हुस्ने मुस्तफा को देखकर अगर इस तरी फिराई जाए तो फिर दर्द का तसव्वुर कैसा है। बल्कि अल्लाह अकबर, हुजूर सैयदी मुफ्ती आजम तो बड़े मजे में कहते कि मरीज इश्क का बीमार भी क्या होता है, जितनी करता है दवा दर्द सिवा होता है। और इमाम अहले सुन्नत कहते जान है इश्क मुस्तफा, रोज फजूल करे खुदा जिसको हो दर्द का मजा, नाजे दवा उठाए क्यों। आखिरी बात तो इसलिए उनसे दिल लगाए। कभी कभी तंग दस्ती होती है, कारोबारी एतबार से तंगी होती है तो भी लोग परेशान होते हैं, बेकरार होते हैं। आइए रिस्क की तंगी का सबसे बेहतरीन इलाज, सबसे आसान इलाज, दीन को अपने रिस्क में एक पार्टनर बनाओ, अपनी रोजी में हलाल रोजी में दीन को पार्टनर बनाओ। 2%, 3%, 5%, 10% जितनी आपकी नियत हो, जितना आप चाहें दीन को पार्टनर बनाएं। इतना मैं अपने मुनाफे से हर महीने हर साल जो आपकी तमन्ना हो दीन के नाम पे खर्च करूंगा, गरीबों की मदद करूंगा, बेवाओं की मदद करूंगा, यतीमों की मदद करूंगा, मस्जिद मदरसों की दीन की खिदमत करूंगा। दीन को पार्टनर बनाने से फायदा क्या होगा? देखो जब दो पार्टनर होते हैं, एक कहता है कि मेहनत तेरी और निगरानी मेरी, पार्टनर दो होते एक कहता है मेहनत तेरी निगरानी मेरी। दीन को पार्टनर बना लोगे, मेहनत आप करोगे, निगरानी रसूल अल्लाह की तरफ से होगी, अल्लाह की तरफ से होगी। और जिसका निगहबान अल्लाह रसूल हो जाए फिर वहां नुकसान का तसव्वुर कैसा। और अगर तंगी रिस्क का हम शिकार हैं, तंगी रिस्क का अगर हम शिकार हैं तो उसके लिए बहुत खूबसूरत जो वो रिस्क की तंगी से निजात का जरिया और सबब जो है वो हदीस पाक में मौजूद है। एक सहाबी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत तंग दस्त हूँ और तंग दस्ती की वजह से मैं बहुत परेशान हूँ। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया अगर तंग दस्ती से निजात चाहते हो तो जब घर में जाया करो तो घर वालों को सलाम करो, और घर वालों को सलाम करने के बाद मुझे भी सलाम करो, घर वालों को सलाम करने के बाद मुझे भी सलाम करो। यहाँ पर मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की वो बात दर्ज कर दूं जो शिफा शरीफ की शरह में, किताबु शिफा की शरह में मुल्ला अली कारी ने लिखा है कि मुस्तफा जाने रहमत को जब अपने घर में जाओ तो सलाम करो, क्योंकि रूहे मुस्तफा जाने रहमत हर मोमिन के घर में मौजूद है। आप गौर फरमाएं, जिनकी घरों के अंदर मुस्तफा जाने रहमत की रूह मौजूद हो उनका दिल कैसे गवारा करता है कि जब वो टीवी के स्क्रीन पर वो जिना के मनाजिर देखे, उनकी हिम्मत कैसे होती है कि वो टीवी के स्क्रीन पर कुफरिया कलमात सुने। हजरत मुल्ला अली तारी रहमतुल्लाह अलैह शिफा की शरह में फरमाते हैं हुजूर की रूह मोमिनों के घरों में मौजूद है। तो आका फरमाते हैं अपने घर वालों को सलाम करो, फिर मुझे सलाम करो, और एक मर्तबा कुल अल्लाह शरीफ पढ़ो, अल्लाह ताला तुम्हारी रोजी की तंगी दूर फरमा देगा। सहाबी कहते हैं कि अल्लाह ने उसके बाद मुझे इतना नवाजा कि मैं अपने पड़ोसियों का मददगार बन गया। तो इसलिए रोजी से तंगी से निजात का जरिया यह भी है कि इंसान जो है वो घर में दाखिल होते वक्त सलाम करे, दुरूद शरीफ पढ़े और एक मर्तबा कुल अल्लाह शरीफ पढ़े, हो सके तो तीन मर्तबा पढ़ लें, इसलिए कि कोई तीन बार कुल अल्लाह शरीफ पढ़ने की बरकत से कुरान मुकद्दस खत्म करने का सवाब मिलता है। और फिर उसके बाद कभी कभी बेचैनी और बेकरारी घर में नाचाकियों की बुनियाद पर भी होती है।
बाप की बेटे से नहीं जमती, बेटे की बाप से नहीं जमती, भाई की भाई से नहीं जमती। तो ये नाचाकियों की वजह से ऐसा होता है। सैयदी आला हजरत इमाम अहमद रजा खान मुहद्दिस बरेलवी फतावा रजविया शरीफ में नाचाकियों का इलाज लिखते हुए बहुत प्यारा वजीफा लिखते हैं। फरमाते जो शख्स जुमा के दिन 1000 मरतबा या वदूद और नमक पे पढ़ के दम कर ले, अव्वल आखिर 10 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़े और हफ्ते भर वो नमक घर के खाने में इस्तेमाल करे, तो अल्लाह घर वालों के दरमियान मोहब्बत पैदा फरमा देगा और नाचाकियों को खत्म फरमा देगा। लेकिन उस नमक की हांडी को या नमक के बर्तन को या वदूद पढ़ने के बाद फिर जमीन पे नहीं रखा जाए बल्कि ऊंचाई पे रखा जाए। उसको जमीन पे नहीं रखना चाहिए, उसका अदब करना चाहिए। इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं फिर जुमा जुमा पढ़ता रहे और यही करता रहे। औरतें भी इसको पढ़ सकती हैं। बहुत सारी खवातीन कहती हैं कि जो है वो यानी कि शोहर से नहीं जमती और ये हालात और ये मामलात होते हैं, इसलिए मेरी गुजारिश है कि खवातीन भी इसको पढ़ सकती है। और उनवान बहुत तवील है और वक्त कलील है, और चूंकि हमारे अमीर हमारे कायद हमारे दरमियान तशरीफ ला चुके हैं, इसलिए मैं अपनी गुफ्तगू को यहीं पर ख़त्म करता हूँ। ये दुआ के साथ कि अल्लाह हम सब के दिलों को करार और सुकून अता फरमाए। मेरे दिल को दर्द उल्फत वो सुकून दे इलाही, मेरी बेकरारियों को न कभी करार आए। जो चमन बनाए बन को, जो जिना करे चमन को, मेरे बाग में इलाही कभी वो बहार आए। हसन उनका नाम लेकर तू पुकार देख गम में, हसन उनका नाम लेकर तू पुकार देख गम में, कि ये वो नहीं जो गाफिल पसे इंतजार आए। गुफ्तगू के दरमियान कोई गलती हो तो अल्लाह माफ फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़म्बी वातूबु इलैह। अस्सलामु अलैकुम।